दोस्तों कुछ ऐसे अजीब सी चीजें जिन्हें इस चैनल में तो आपको जरूर देखनी चाहिए और लास्ट बार तो आपने कभी नहीं देखा होगा। सबसे पहले ये सुपर ग्लू किसी भी चीज को फटाक से चिपका डालेगा। जी हाँ, किसी भी चीज को, चाहे वो बड़ा से बड़ा चीज क्यों ना हो। जैसे कि आप देख ही सकते हो कि ये कैसे सभी चीजों को बड़ी आराम से मिनटों में चिपका सकता है। नेक्स्ट, इस टूल के मदद से आप अपने अखरोट को बड़ी आराम से तोड़ सकते हो, बस एक ही झटके में बिना कोई जोर लगाए कुछ ही सेकंड्स में। और नेक्स्ट वाले को देखने से पहले अगर आप भी भूतों पर विश्वास नहीं करते हो और भगवान पर विश्वास रखते हो तो इस वीडियो को लाइक करके कमेंट्स में जय श्री राम लिख दो और अपने भगवान का नाम भी कमेंट कर दो। नेक्स्ट, ये पोस्टर कैरेक्टर आपका सब कुछ ही सीधा कर देगा। जी हाँ, सब कुछ ही, जैसे कि आपका पूरा का पूरा स्पाइनल शेप ठीक कर देगा और आप पूरा सीधा चलने लगोगे।